الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے اسلامی بھائیو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ آج کے اس درس میں ہمارے ساتھ جو باتیں ہیں وہ باتیں اس بات کے تعلق سے ہیں کہ سلف کا کیا منہج ہے تو اس سلسلے میں کل آخری بات جو ہمارے ساتھ تھی اس میں یہ تھا کہ لیس من منہج السلف الاستعلاء على الخلق آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ چند علماء اپنے ماتحتوں کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں ایسا زور زبردستی سے پیش آتے ہیں یہ چیز غلط ہے سلف کا یہ منہج نہیں ہے کہ مخلوق پر تسلط جمائی جائے ان پر دبدبا جمایا جائے اب عالم ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ عام آدمی پر آپ کیا کریں جیسے ہم عام زبان میں ہم کہتے ہیں داداگیری کرنا ایسا سب نہیں بلکہ ہمارا اور آپ کا کیا رویہ ہونا چاہیے فہم دعاۃ خیر ورفق ورحمۃ ہم لوگ کیسے ہونے چاہیے ہم ایسے دعات بنے جن کے اندر بھلائی ہو لوگ ہم سے بھلائی چاہیں رفق ہمارے اندر نرمی ہو ورحمۃ اور لوگوں سے خیر خواہی ہو مشفقانہ جذبہ ہو تو آج کی اس درس میں ہمارے ساتھ یہی کچھ باتیں ہیں ذرا تھوڑی تفصیل سے ہم لوگ ذرا تفصیل سے اس چیز کو ہم سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں تو میں تمام ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ تھوڑی توجہ کے ساتھ ان باتوں کو سنیں اس لیے کہ اس میں جو باتیں ہیں وہ سرسری سننے سے سمجھ میں نہیں آئیں گی تھوڑی توجہ دینی پڑے گی اس میں بتایا گیا کہ دعوت کی میں دعوت میں دین کی دعوت میں جو بہت ضروری چیز ہے وہ ہے الرفق الرفق نرمی کہہ لیجئے یعنی آدمی ایسا لین الجانب ولطافت الفعل یعنی آپ نرم پہلو رکھتے ہوں جو لوگ جاہل ہیں نادان ہیں آپ دائی ہیں دعویٰ کا کام کر رہے ہیں تو ان لوگوں کے تعلق سے آپ کا رویہ نرمی کا ہو جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی اس کی آیت قرآن مجید میں بھی ہے وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا تو رفق کے معنی کیا آتے ہیں شعیب صاحب نرمی کے آتے ہیں اصطلاح میں اسی لیے بہت سارے لوگوں نے اس کی اصطلاحی تعریف کی لیکن اتنی بات ہے کہ یہ ایسا لفظ ہے جس کو سارے لوگ سمجھ سکتے ہیں جیسے نرمی لوگوں سے نرمی اور سختی کا فرق ہم لوگ سمجھتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت ساری جگہوں پر کہا نعم الثواب وحسنت مرتفقا بئس الشراب وساءت مرتفقا تو جو چیز دعویٰ میں ہم سب سے مطلوب ہے وہ نرمی ہے تو یہاں ایک بات آپ کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ نرمی میں اور مداہنت میں کیا فرق ہے تو یہ دو چیزیں الگ الگ ہیں نرمی الگ چیز ہے مداہنت الگ چیز ہے جیسے یہ دونوں میں فرق نہیں کرنے کی وجہ سے لوگ غلط سلط مطلب نکال لیتے ہیں دیکھیے
अम्र बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर में दो चीज़ें हैं जिसका हमको लिहाज करना पड़ता है, एक अर्रिफ्क और दूसरा मुदाहना। मुदाहना जो शरीयत ने उसको मना किया है उसको आम अल्फाज में हम कहेंगे अल-मुसाअना। अल-मुसाअना का मतलब है कि आप उन लोगों के सामने उनके जैसे बन जाएं, पीछे आए तो फिर आपका रवैया अलग हो। क्या बोलेंगे उसे, चलो उधर की हवा हो जिधर की, इसे मुदाहना कहते हैं। जैसे आप किसी बिदअतियों की महफिल में चले गए, अल्लाह ना करे वो आदमी भी बिदअती हो गया, नाच गाने की महफिल में गया तो वहाँ उनके साथ नाच लिया। अब अगर हम पूछते हैं तो कहते हैं ऐसा करना पड़ता है, ऐसा करना पड़ता है, इसको मुदाहना कहते हैं। ये शरीयत में मना है। जैसे हम लोग यही देखेंगे कि दो चीज़ें जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जो अम्र बिल मारूफ दावा के काम करने वालों को जानना चाहिए, इसके बारे में समझना चाहिए, वो है एक रिफ्क जो शरीयत में जायज़ है, शरीयत कहती है कि नरमी अख्तियार करो। दूसरी चीज़ जो मना है वो क्या है, मुदाहनत। मुदाहनत कहते हैं कि बुरे लोगों के साथ हम भी क्या हो जाना, बुरे हो जाना, सिर्फ इसलिए कि उनका दिल खुश करें। जैसे आजकल उलमा हैं, ये कालिम साहब फतवा देते हैं भाई ये हराम है, लेकिन दूसरे शेख साहब फतवा देते हैं क्या भी नहीं, परवाह नहीं, कर सकते, हलाल है। तो माशाल्लाह माशाल्लाह, हाँ तो आप बुला के लाए हैं या भूल के आ गए हैं, माशाल्लाह। तो बहरहाल जैसे भी आए हैं अजर तो आपका पक्का है, अल्लाह ताला आपको क्या करेगा, अजर देगा। एक बहुत ही अहम चीज़ जिसे हम सुनने जा रहे हैं, दावत में, दावत बोले तो इस्लाम की जो दावत है, दीन की जो दावत है, उस दावत में दो चीज़ें हैं जिसका बहुत लिहाज करना पड़ता है। एक रिफ्क, रिफ्क के माने नरमी, नरमी। आप किसी को भी दावा करेंगे तो नरमी से समझाएंगे, नरमी से करेंगे। और दूसरा है मुदाहनत। मुदाहनत के माने हैं सामने वाले की तरह आदमी हो जाए। एक शराबी है, वो बार में बैठा है, अब एक दाई बोले अच्छा उसे क्या तू भी खुश करना, मैं आधा गिलास उन्हें पीता आधा गिलास मैं पीता हूँ, बाद में मैं उसे क्या करूँगा, समझाऊँगा, अलियादु बिल्ला, ये जायज़ नहीं, ये जायज़ नहीं है। तो चलिए उसी को हम देखते हैं, अलमुदाहना, मुदाहनत ये हराम है, मुदाहनत हराम है। क्या चीज़ सही है, रिफ्क, नरमी चलेगा, लेकिन मुदाहनत, मुदाहनत के माने कॉम्प्रोमाइज़, सामने वाले से क्या होना, उन्हें जैसे भी उसके साथ हम भी क्या हो जाना, कॉम्प्रोमाइज़ हो जाना, तो बोला कि वैसा नहीं चलता। अन्नहा मुआशरतुल फासिक, यानी फासिक के साथ बैठ जाना। अब एक आदमी को समझाना है, अच्छा उन्हें पिक्चर जाता, मैं भी जाको एक शो देखो, बाद में फारूक होटल में आको एक चाय मार को उसे मैं समझा लेंगे, नहीं होता। मुआशरतुल फासिक ये क्या है, फासिक के साथ हम भी क्या होना, मिल जाना। और वइज़हारुर रिज़ा बिमा हुवा फीही मिन गैरि इनकारिन अलैह, जिस चीज़ में वो मुलव्वित है उसमें आप उसे अग्री कर रहे हैं, क्या भी नहीं परवाह नहीं, अब एक दम मार लो मैं भी तुम्हारे साथ दम मार लेता हूँ, बाद में हम लोग एडजस्ट कर लेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। वह इनकार अलैहि वर्रिफ़ यर्रिफ़ को बिल जाहिली फ़ि तालीम वल बिल फासिक फ़ि नहीं अन फ़िअल व तर्क अल इग़लाज़ अलैह हैथु ला यज़हर मा हुवा अलैह, अगर ऐसा हम नहीं करेंगे, पहले जिस बुराई में वो मुलव्वित है उस बुराई से हम उसे बताएंगे कि भाई तू बुराई कर रहा है, भाई ऐसा आप बोले तो हमें कैसा उसके करीब होते सो, उसके से हमें क्या करना, पहले हमें जाको। बहुत सारे लोग हैं दावतों में जाते हैं, दावतों में बैंड बाजा होता है, कुछ लोग दूर ही से क्या करते हैं वापस आ जाते हैं, ज़रा लोग बोलते हैं नहीं नहीं पहले हमें जाएंगे ज़रा देर बैंड बाजा सुन को, बाद में उनको मना कर को, बाद में आएंगे। हो सकता है आपके रहने तक वो बाजा बंद हो जाए, आप आने के बाद फिर वो क्या हो जाए, ऑन हो जाए। तो बेरे कैफ दो चीज़ें हमारे साथ हैं, एक रिफ्क है और एक मुदाहनत है। मुदाहनत फासिक के साथ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाना, उसके फिस्क को बुरा नहीं कहना, उसके फिस्क पर राज़ी हो जाना, ये चीज़ें हैं जो इस्लाम में जायज़ नहीं। इसीलिए तीन चीज़ें हैं शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह तीन चीज़ों के बारे में फरमाते हैं, ये तीन चीज़ें आप
आपके पास कागज़ कलम तो है नहीं, लेकिन दिल के सफ़े पर लिख कर रख लें। शेख उलइस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने क्या कहा, तीन चीज़ें दावत में, तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं दावा में, ये तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। क्या शुएब साहब, बड़े एक्सपर्ट आदमी हैं शुएब साहब, वो बता देंगे। पहली चीज़, قال شيخ الإسلام ابن تيمية فلا بد من هذه الثلاثة, ये तीन चीज़ें दावा में बहुत ज़रूरी हैं। العلم सबसे पहले क्या, नॉलेज, बग़ैर नॉलेज के आप दावा नहीं कर सकते। आप किसी भी दावा में चले जाएं, हमारा टेबल लग जाए, आपको इल्म ना हो, सामने वाला बहुत सारे सवाल करेगा, आप सवालों का जवाब देना पड़ेगा, जब इल्म नहीं है तो आप क्या जवाब देंगे। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह मुहम्मद आयत नंबर 19 जिसमें अल्लाह ताला ने क्या कहा कि पहले क्या करो, इल्म हासिल करो, पहले इल्म हासिल करो, और इल्म के बाद फिर अमल की बारी आती है। तो आदमी इल्म हासिल करे। शेख उलइस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं, फला बुद्द मिन हाज़िहि थलाथा अल इल्म वर रिफ्क, दूसरी चीज़ क्या है, अर्रिफ नरमी। आप दावा कर रहे हैं, सामने आदमी अजीब अजीब कैफियत में आएगा, ढोलते हुए आएगा, शराब के नशे में आएगा, आते ही आपको गालियां देगा, आप पर बरसेगा, आप पर गुस्सा होगा, आपने उसका वक्त ले लिया, आपने उसको डिस्टर्ब कर दिया, आपने उसकी गाड़ी रोक दी, आपने उसके हाथ में वो पर्चा थमा दिया जो वो पढ़ना नहीं चाहता है, ज़बरदस्ती आपने कहा भैया पंफलेट पढ़ लेना, आपने उसकी ज़ाती ज़िंदगी में डिस्टर्ब किया, ऐसे सारी बातें आएंगी। ऐसे सारे हालात में आपके अंदर क्या हो, अर्रिफ़, क्या नरमी होना चाहिए, आपको सब्र करना पड़ेगा। थर्ड वन व सब्र, सब्र क्या है, पेश क्या है, हाँ ये तीन चीज़ें, ये तीन चीज़ें कब कब आती हैं, अल इल्मु क़ब्ल अल अम्री व नहीं, इल्म कब है, आप अमर बिलमारूफ व नहीं अनिल मुनकर करने से पहले आपको क्या होना चाहिए, इल्म होना चाहिए। अच्छा, वर्रिफ़ माहू, नरमी कब, जब दावा आप कर रहे हों तब आपको नरमी की ज़रूरत पड़ती है। देखा आपने, पहले इल्म की, फिर दावा जब प्रोसेस हो रहा है, दावा जब चल रहा है, तब क्या है, रिफ़ की। वस्सब्र बादा, सब्र की ज़रूरत कब पड़ती है, दावा के बाद की। लोग आपको दोष देंगे, आपके सबाब पाए सबात में लग्जिश आ जाएगी, आप परेशान हो जाएंगे, आपको लोग ताने देंगे, इनो सही नहीं, हम ना सही करने आए, ऐसे बोलते लोग, हाँ उसके बाद हमारे तक नहीं रखते, बाद में हमारे बच्चे, हमारी फैमिली वहाँ तक जाते, इनके घर वाले को सुधार ले तो बहुत, इनो गाँव गली सुधारने निकले, आ सुभान अल्लाह। इसीलिए कहा क्या होना चाहिए, सब्र होना चाहिए। तीन चीज़ें क्या क्या बाबा, अल इल्म वर्रिफ़ को वस्सब्र, व इन कान कुल्लु मिन ज़ालिक ला बुद्द अन यकून मुस्तहबन फी हाज़िहि अल-अहवाल, इन सारी हालतों में ये तीनों चीज़ें साथ चलती हैं तो और भी अच्छा है। तो शेख उलइस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने अल अम्र बिल मारूफ व नहय अनिल मुनकर में ये बात लिखी है। तो इन الرفق المقصود تطبيق يكون في الأسباب وليس بغض الطرف عما حرم الله, तो कहते हैं एक बात अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि रिफ़ अलग है, मुदाहनत अलग है, रिफ़ जायज़ है, मुदाहनत हराम है, हराम है, जायज़ नहीं। अल्लाह ताला ने फिरौन के पास मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को भेजा, फिरौन इतना बड़ा जालिम, भेजते हुए अल्लाह ताला बोल रहे हैं फ़कूला लहू क़ौलन लय्यिनन लअल्लहू यतज़क्करु अव यख़्शा, फिरौन से कैसा बात करो, लय्यिन नरम अल्फाज में बात करो। फिरौन से नरम अल्फाज में बात करना बोले तो हमारे पास छोटे छोटे फिरौना हैं, उनसे हमें कैसा बात करना, हमारे पास भी बहुत सारे छोटे फिरौन हैं, इनसे हम कैसे बात करेंगे, अभी इससे बात करना। फ़कूला लहू क़ौलन लय्यिनन लअल्लहू यतज़क्करु अव यख़्शा, सूरह ताहा आया नंबर 44।
तो इसमें अम्मल मुदाहना तो रिफ्क चलेगा, लेकिन मुदाहनत अल्लाह ताला ने उसकी मजम्मत की है, मुदाहनत हरगिज जायज़ नहीं। अगर सामने वाला गलत कर रहा है बोलो आप गलत कर रहे हैं, ये लपेट के मारना ऐसा बोलना नहीं, उन्होंने फील होंगे मैं बोला नहीं, अरे बोले ना भी, आप बोले तो पता चलेगा कि वो गलती कर रहा है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा बद्दू लौ तुदहीनु फयुदहीनून, उन्होंने चाहा कि अगर आप थोड़ा कॉम्प्रोमाइज हो जाएं तो वो लोग भी क्या हो जाएंगे। अब कहा कि उन्होंने कहा कि भाई ये ऐसा क्यों है कि हम आपके बुतों को बुरा भला कहें, आप हमारे बुतों को बुरा भला कहें, हम आपके अल्लाह को बुरा भला कहें, आप ऐसा करें कि हम कुछ दिन आप हमारे बुतों की इबादत कर लें, हम आपके अल्लाह की इबादत कर लेते हैं। तो वद्दू लौ तुदहिनु फयुदहिनून, तो यही मुदाहनत थी, गलत आदत थी जिसने बनू इसराइल को अदाब के दायरे में घेरा था। बनू इसराइल अदाब के, मैं हमारे बच्चों से कहता हूँ कि हमारा जो जितना हमारे आसपास का एरिया है, आप एक टीम बनाकर जुमे से एक घंटा पहले, जुमे की नमाज से एक घंटा पहले हमारे सारे जितने दुकान हैं दुकान बंद करने की कोशिश करें। जुमे के दिन भी हमारे पास क्या होता, बिजनेस चलता रहता। हालांकि जुमे के दिन की इतनी फजीलत है, पता नहीं वो लोग कब आते हैं, क्या जुमे के वक्त भी दुकान खुले रहते हैं, ऐसा भी होता है? मुसलमान रहते हैं उसमें, इन्ना लिल्लाह नहीं पढ़ते हैं लोग नमाज। हालांकि जुमे की पहली अजान के बाद, यानी मेंबर पर जब खतीब बैठ जाता है, अजान एक बजे हो जाती है, तो उसके बाद की जो कमाई है वो हराम है। देखा आप, वो कौन समझाना, हम लोग समझाना, घर से लोग हमारे दुश्मन हो जाए, हो जाते हैं ऑटोमेटिक वो क्या भी। लेकिन मुझे है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, गरचे बुत हैं क्या बोलते हैं आस्तीनों में, यानी मुझे है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, हम लोग क्या करते रहेंगे, बोलते रहेंगे, आस्तीन में सांप ज़रूर हैं लेकिन हम क्या करते रहेंगे, बोलते रहेंगे, ताकि लोगों को क्या हो, मालूम हो कि हक क्या है बातिल क्या है, हम लोग कैसी ज़िंदगी जी रहे हैं, दीन से कितने दूर हम लोग हैं, ये सारी चीज़ें। तो जैसे बनू इसराइल, जो बनू इसराइल जो अदाब में घिर गई, उसका असल सबब क्या था, मुदाहनत। कैसे है, कुरान मजीद की आयत हमारे साथ है जिसमें अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया सूरतुल माईदा आया नंबर 77 से 78 तक, जिसमें अल्लाह ताला ने क्या कहा, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون। صرف एक ही फैक्टर था, क्या था, गलत करने वालों को रोकते नहीं थे, नहीं फील होंगे उन्होंने क्या तुम्हें समझ लेंगे, उन्होंने गलत समझेंगे, मैं मना नहीं करता उनको, जिसकी वजह से अल्लाह का आदाब सारों को लपेट में ले लिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुदाहनत की एक मिसाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में सुनाई, आपने भी बारह हदीस सुना होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मसलु कौमिन इस्तहमु सफीनतन, एक ऐसी शिप थी जिसमें दो फ्लोर थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ज़माने में बता रहे हैं, वो ज़माने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी समंदर में गए नहीं, समंदर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं गए, न कश्ती में बैठे, अल्लाह ने जिब्रील अमीन से बतलाया, अल्लाह के नबी के दिल में बाँट डाला। तो वैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ के पेट में बच्चा कितने दिन तक कैफियत उसकी बदलती, ये भी अल्लाह के नबी ने बतलाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मेडिकल कॉलेज में पढ़ा नहीं था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते हैं कि एक कश्ती है, शिप है, जिसमें दो फ्लोर हैं, एक डक जिसे बोलते हैं, क्या है, ऊपर का एक हिस्सा नीचे का एक हिस्सा। सारे कश्ती वालों ने कहा कि अच्छा ऊपर कौन रहेंगे नीचे कौन रहेंगे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसमें ये डाला, क्या टास्क, क्या बोलते हैं, क्रिकेट वाले अच्छी तरह जानते हैं, क्या डाला उन्होंने, टॉस जाला या इस्तहमु, बट
सियाम, जब पहले तो ऐसा होता था सियाम उससे होता था, बहरहाल तो उन्होंने डाला तो फसार बअदुहुम फी असफलिहा वसार बअदुहुम फी आलाहा, कुछ लोग ऊपर चले गए कुछ लोग कश्ती के नीचे फ्लोर में चले गए। फकान अल्लज़ी फी असफलिहा यमुर्रून बिलमा अला अल्लज़ीना फी आलाहा, अब पानी का जो स्टोरेज था वो ऊपर था, अब नीचे वाले बार बार ऊपर जाते पानी के वास्ते, तो पानी ऊपर जाके पानी लाते, तो उससे ऊपर वालों को डिस्टर्ब होता, क्या भाई इतने बार पानी लेने आते ना ऊपर। अच्छा, फतअज़ू बिहा फतअज़ू बिह फअख़ذ فأسًا فجعل ينقر أسفل السفينة, तो इन लोगों ने क्या किया, अच्छा बार बार ऊपर जाकर उनको डिस्टर्ब करना कहीं को, अच्छा हमें नीचे नहीं सो, तो एक कुलाड़ी लोगों क्या करे, नीचे फ्लोर को कुलाड़ी से मारना शुरू करे, बोला नीचे से पानी उबलेगा, हमारी कश्ती चल रही है हम नीचे फ्लोर में हैं। तो فقالوا ما لك قال تعذيتم بي ولا بد لي من الماء فإن أخذوا على يديه, तो ऊपर वाले आए, आ क्या भाई कर ले कोई तुम्हें, नहीं नहीं हमें बार बार आते ना तुम ना तकलीफ होती, उस हस्ते हमें बोला अच्छा नीचे से हमें पानी निकाल लेंगे, अब अगर नीचे ऊपर वाले उनको नहीं रोकें तो क्या होगा, कश्ती पूरी डूब जाएगी, जैसे आजकल होता है, आजकल जो भी मुआशरे में ये जो बुराइयाँ होती हैं, जो फिस्क व फुजूर होता है, जो गलत बातें होते हैं, 99% हम इसलिए रुक जाते हैं कि सामने वाला फील होगा, फील होने दीजिए, हम तो फील हो या हाथी हो, हम तो यही चाहते हैं वो फील हो, फील होने दीजिए, हम लोग यही चाहते हैं कि वो फील हो, लेकिन अल्लाह का कानून अपनी जगह है, अल्लाह के कानून में हम कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकते। ये देखिए, वला बुद्दरी वनजौ अनफुसहुम व इन तरकू अहलकू व अहलकू अनफुसहुम, अगर ऊपर वाले कहें कि चलो जाने दो ना, क्या हुआ बार बार वो हम परेशानी से तो हम बच गए, नीचे वो लोग फ्लोर डैमेज करके पानी वहाँ से निकाल लेंगे कोई बात नहीं, तो अगर इस तरह कहें सारी शिप क्या हो जाएगी, डूब जाएगी। तो ये है मुदाहनत, समझ में आ गया बाप, रिफ्क मतलूब, मुदाहनत ममनू, जायज़ नहीं, मुदाहनत जायज़ नहीं। आज अक्सर हमारे साथ ये होता है, हम बुराई करने वालों को रोकना नहीं चाहते हैं, सिर्फ इस वजह से पता नहीं वो क्या फील होंगे, पता नहीं वो क्या महसूस करेंगे, ऐसा बोलते बोलते दोनों खबरस्तान चले जाते हैं, बोलने वाला भी करने वाला भी, अल्लाह के पास क्या जवाब देंगे अल्लाह बेहतर जानता है। वला युफहम मिम्मा सबक अन अल मुदारात वर्रिफ हुमा सूरतान अल वहीद, कहते हैं कि ये दोनों सूरतें हैं जो दावत के मैदान में हमको पेश आती हैं, तो रिफ्क ये चीज़ मतलूब है, मुदाहनत गलत है। उसके बाद एक और चीज़ जो हदीसों में कुरान की आयतों में हमें मिलती है वो है रफ़ा, ये भी अलफ है, यानी कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो उर्दू में आपको उतने नहीं मिलेंगे, हाँ बा ज़रा घट पकड़ बा बोलें, उसे घट पकड़ बा बोलें, दोनों एक ही हुआ, ज़रा ताकिद के साथ ज़रा इसके साथ, या रिफ्क जैसे अंग्रेज़ी में है, सी अलग है, वाच अलग है, लुक अलग है, लेकिन सबके माने क्या हुए, एक ही हुए, वाच ज़रा गौर से देखता होता, वॉचमैन बोलते उसे, वाच ऐसे देखना पड़ता है इसलिए उसे वाच, लुक जस्ट यू सी, एक लुक डालो, हाँ सी ऐसे, लेकिन अल्फाज में थोड़ा बहुत क्या है फ़र्क है। वैसे ही अरबी में भी रिफ्क नरमी, रफा ये भी हबी ज़र्रा नरमी, रिफ्क नरमी उससे भी ज़रा क्या, जैसे ज़रा लोगों से आप मिले तो ऐसा लगता है नीचे भिज जाएंगे तुम ना, हाँ ऐसा रहते ज़रा लोगों पर, हाँ बोलो कहा ऐसा, लोगों के अंदाज अलग अलग रहते, कुछ लोगों से बात करने को मन करता, कुछ लोग आते रहे तो साइड ले को जाने को मन करता, नहीं रे भाई इससे कौन लगेगा, ना उनके चेहरा उनके ना उनके चेहरे पे मुस्कुराहट रहती, ना उनके अल्फाज में वो मिठास रहती, ना उनकी निगाहों में वो ये रहता, नए अजीब किस्म के लोग रहते हैं जिनके वजूद ही से एक तरह की नफरत हो जाती। तो रफ़ा ये दूसरा लफ्ज़ क्या है, रफ़तुन,
उसके जैसे रऊफ, रऊफ बोलते नहीं, रऊफुर रहीम, रफा, रफा उसका असल माना क्या है, रफ़ुल मकरूह व इज़ालतिज़ ज़र, यानी बुरे चीज को दूर करना और नापसंद चीज को दूर करना और बुराई को, बुराई को अलग करना, जैसे अलग अलग माने हैं उसके रफ़ा। तो इस्तिलाह में ये बताया गया, अत्तलत्तुफ मअ अन्नास बिदफ़ि अज़्ज़र अन्हुम वल अत्फ़ अलैहिम बिअयसरिल इबारात वअरक़िल अफ़आल, यानी आप लोगों से बात करें तो आसानी के साथ, इंतहाई आपकी बातों में भी ये चीज़ रअफ़त, क्या बोलेंगे उसे, रअफ़त। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी कई जगहों पर कहा, الزانيه والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده ولا تاخذكم بهما رافه, zina karne wali aurat, zina karne wala mard, inko 100 kode maro, kitne maro, kitne maro, 100 kode maro, aur sath sath kehte hain wala taakhudukum bihima rafa, aur अल्लाह के दीन में इन पर क्या भी रहम नहीं करो, हो सकता है तुम्हारा जाती मामला हो लेकिन अल्लाह के दीन में जब कोड़े मारे जाएं आप उन पर थोड़ा भी क्या नहीं करो, रहमत और शफक्कत का एहसास आप ना करो। तो इसीलिए कहते हैं वला ताखुदुकुम बिहिमा रअफा फी दीनिल्लाह इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, इसलिए कि कभी सजा देते हुए इस्लामी, लेकिन ये कहाँ सजा देंगे, इस्लामी ममलकत में, या सुबह हम लोग नहीं कर सकते, कौन देगा सजा, जो इस्लामी फरमा रवा होगा वो कुरान के हुक्म के मुताबिक उनको सजा देगा। तो वर रऊफ़ सिफ़तुन मिन सिफ़ातिल्लाह, देखा आपने रऊफ़तुन, एक चीज़ क्या बोले हम पहले क्या पढ़े, रिफ़, रिफ़ ये है रऊफ़, उससे बना है रऊफ़, ये सब अल्फाज आप लोग समझना, इसीलिए तो आप लोग आलिम बनेंगे। हाँ, तो आप में और आम आदमी में कुछ फ़र्क होना चाहिए, इसलिए कि कल को कोई कहे क्या बा इतना दिन से दरस में जा ले कहना बा क्या बात सीखा तू, ऐसे ना बोलेंगे ना। हाँ, तो आप कुछ सीखें, कुछ पढ़ें ताकि आप सीख सकें। अज़ानियत वज़ानी फ़ज़लिदू कुल्ल वाहिद मिन्हुमा 100 जल्दा वर्रऊफ़ सिफ़तुन मिन सिफ़ातिल्लाह, रऊफ़ अल्लाह की सिफ़ात में से एक सिफ़ात है, ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد, الله تعالى اپنے بندوں پر بڑا رحیم ہے, رؤوف کے معنی رحیم۔ اسی طرح یہ جو صفات کو کیا بولتے ہیں, ایٹریبیوٹس, ایٹریبیوٹس یہ کس صفت دونوں کے ساتھ بھی آئی ہے, رؤوف اللہ کے ساتھ بھی آیا ہے, رؤوف اللہ کے نبی کے ساتھ بھی آیا ہے, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے, لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم, اللہ کے ساتھ بھی ہے اور یہاں اللہ کے نبی کے ساتھ بھی ہے۔ تو اس میں بہت زیادہ تفصیل انہوں نے بتایا, بس اتنی بات آپ یاد رکھ لیں, الرفق والرأفہ, اور ایک چیز جو دعوت میں ہمارے لیے ضروری ہے, الرحمہ, کیا الرحمہ, ماشاءاللہ رحیم الرحمہ, تو الرحمہ اذا رق له وتعطف, جیسے کہتے ہیں رقۃ فی القلب, رحمت کسے بولتے ہیں, رحمہ دل میں نرمی, یلامسها العلم, یعنی ایسے کہ کسی کو تکلیف میں دیکھ کے آپ کا دل دکھتا نہیں, اسے بولتے رحمہ۔ زر لوہاں تکلیف میں مر رہا تو ایک انہوں موبائل لے کو نکالتا, ایک ان کیا کرتا, اسے جا کو بچانے کی کوشش کرتا, حلق میں پانی ڈالتا, اسے ایمبولنس کو فون کرتا, اور ایک ان کیا کرتا, یہ کھینچتا, تو اس کے دل میں رحمہ نہیں ہے۔ رحمہ رقت فی القلب يلامسها الألم حين تدرك الحواس أو يتصور الفكر وجود الألم عند شخص آخر, ایک دوسرا آدمی تکلیف میں ہے, درد میں تڑپ رہا ہے, تو آپ کی دل میں درد اٹھتا ہے, کسی مومن کے پاؤں میں کاٹا چپتا ہے تو اس کے پاؤں میں نہیں آپ کی دل میں چپتا ہے,
सही माने में हम मोमिन में हैं, मोमिन हैं तो एक। लेकिन कुछ लोग हैं खुश होते हैं, किसी को तकलीफ हुई तो क्या होते हैं, तो इसीलिए बोलते हैं शमातातुल आदा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शमातातिल आदा, या अल्लाह दुश्मनों की खुशी से मैं पनाह मांगता हूँ। वो लोग क्या करते हैं, इसीलिए हदीस में भी मना है, कोई भी अब काम अच्छा आप काम कर रहे हैं तो किसी को जल्दी पढ़ के नहीं बताना, क्या करना उसे डिस्क्लोज करके रखना, हो जाए तब बता दें। कहीं आपका रिश्ता हो रहा है आप बता दिए, अच्छा मेरा तो, अगर कोई गलत आदमी के हाथ चढ़ा, अच्छा उसे दे रहे हैं बेटी को, अरे मत दीजिए, क्या बोलेगा। तो इसीलिए कोई भी चीज़ जल्दी यानी ताज क्या करना नहीं बताना, इसलिए कि नमक डालने वाले ज़्यादा हैं शक्कर डालने वाले कम हैं, तो इसका ख़ास काल ख्याल रखना चाहिए। तो रिक्कतुन फिल क़ल्ब युलामिसुहा अलम, और इसी तरह कहते हैं यजअलुल मर यरिक्कु लिआलामिल ख़ल्क़ वयसअ लिइज़ालतिहा, किसी के दुख दर्द को देखकर आप परेशान हो जाते हैं तो वो रहमा है जो आपके दिल में पैदा होता है। जैसे वक़द जाअत अर्रहमा फिल क़ुरआन बिमआनिन मुतअद्दिदा, क़ुरान में रहमा के कई माने आए, एक लफ्ज़ हम पढ़े रिफ़, दूसरा रफ़, तीसरा हम पढ़ने जा रहे हैं रहमा, याद रख रहमा। रहमा के कई माने क़ुरान में आए हैं, और क़ुरान में कभी रहमा का माना जन्नत का भी आया है, जैसे अल्लाह ताला ने कहा قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि या अल्लाह मुझे बख्श दे, मेरे भाई को भी बख्श दे, وأدخلنا في رحمتك, हम दोनों को तेरी रहमा में दाखिल कर। यहाँ रहमा किस माने में है, जन्नत के माने में है। यह है हमारे साथ आयत नंबर सूरतुल आराफ आयत नंबर 151, तो जिसमें रहमा जन्नत के माने में आया है आयत नंबर 151, ठीक है। उसके बाद रहमा सूरतुल आराफ आयत नंबर 151, और एक है रहमा नबुवत के माने में भी आया, प्रॉफिटहुड, जैसे अल्लाह ताला ने कहा قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين। नंबर दो सूरतुल बकरा आया 105, ये नबुवत के माने में, पहले आया था जन्नत के माने में। और इसी तरह الخصب والنمى بعد القحط والمجاعة, कहीं कहत आ जाए, जैसे आजकल हमारे पास कहत है, किसका कहत है, टमाटे का, किसका कहत चल रहा है, 180 रुपये तो है, तो ये कहत है गुनाहों की वजह से, ऐसी सजाएं बंदों को कभी कभार मिल जाती हैं कि गला उल असार यानी कीमतें बढ़ जाती हैं, नौबत यहाँ तक आती है, ना लोग तेल खरीद सकते हैं ना चावल खरीद सकते हैं, मालदार तो खरीद लें लेकिन गरीबों का मसला बन जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो जिसमें कहते हैं कि इसके बाद की जो हालत आती है वो रहमा है, यानी ये सूखेपन और ये मजा जिसकी भूखमरी के बाद की जो हालत आती है उसको क्या कहते हैं, रहमा। जैसे अल्लाह ताला ने कहा وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ। یہ آیت ہمارے ساتھ ہے آیت نمبر 4 سورة یونس آیت نمبر 21 सूरत यूनुस आयत नंबर 21, जिसमें रहमा कौन से माने में आया है शकीब साहब, मजा भुखमरी के बाद की जो हालत आती है अल्लाह के रहमत की उसको बताते। और कभी अल्लाह ताला ने इसको अमन और शफ़क़त के लिए भी इस्तेमाल किया है, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने आपको सारे यूनिवर्सल के लिए रहमत बनाकर भेजा। यहाँ किस माने में है, यहाँ ये
अमन के लिए और शफ़क़त के लिए, मेहरबानी के लिए। इसी तरह रहमा क़ुरान के माने में भी इस्तेमाल होता है, जैसे कहा وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ। यहाँ रहमा क़ुरान के माने में है, सूरतुल आराफ़ आयत नंबर 52। तो ये सारी चीज़ें हमारे साथ हैं। अर्रहमा मिन इनआमिन व तफद्दुलिन व मिन अल, ये रहमा किससे निकला है? अर्रहमान किससे निकला है? रहमा से। अर्रहमान का लफ्ज़ किससे निकला है? रहमा से। मुख्तसम बिल्लाह वला यजूस अन युसम्मी बिही गैरह, रहमान ये अल्लाह के साथ ख़ास है, कोई आदमी इसे रहमान नहीं रख सकता है। कैसे बुलाएगा? अब्दुर्रहमान। गरचे के रहमान अल यमामा, मुसैलमा बिन कद्दाब रहमान अल यमामा बुलाया था, बाद में वो कत्ल हुआ, झूठा नबी था। तो आम आदमी अपने आप को रहमान नहीं बोल सकता है, जैसे हमारे पास रहमान प्लाज़ा, रहमान स्टोर वहाँ हैं, ऐसे लोग रखते हैं, गलत है। हाँ, इसलिए कि मुशरिक है बहुत सारे। क्या क्या उन्होंने क्या रखा, या क्या बिरयानी वो, नहीं नहीं या गौस नहीं, या हाँ नहीं नहीं उसका क्या नाम रखा, हाँ ख्वाजा गरीबुन नवाज KGN, हाँ ऐसे नाम है। नहीं एक अच्छा, अभी तो नहीं दिख रहा है वो, लेकिन वो भी तो शिरकिया नाम है, पूरा शिरकिया नाम है। नहीं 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 ये एक अच्छा नाम है, मैं आए तो बोलूँगा। तो ऐसे सारे नाम हैं जिससे शिरक की बू झलकती है, या वादे शिरक है, खुला शिरक है। ऐसे सारे नाम अल्लाह ताला का नाम जब बोल, आप अब्दुर्रहमान कह सकते हैं या रहमान, ऐसा नहीं कह सकते हैं। तो ये चंद बातें थी। क्या बातें आज हमने पढ़ा? एक रिफ्क, दूसरा राफा, तीसरा रहमा, और एक चीज़ हमारे साथ है शफ़क़ा, शफ़क़त। क्या बोलेंगे उसे? अशफ़क़ा। इंशाअल्लाह कल के दर्स में है, हमारे पास टाइम है और 10 मिनट है ना, पढ़ लेंगे। तो शफ़क़त ये भी हम पूरा कर लेते हैं, उसके बाद फिर हमारे क़ुरान में कहाँ कहाँ ये लफ्ज़ इस्तेमाल है, उसके बाद लुत्फ़ है, लतीफ़ जिसे हम कहते हैं, अल-लतीफ़ जिसे, अच्छा माशाल्लाह। तो कैसे कैसे नाम हमारे पास हैं, उसके बाद अल-लीन है, अल-लीन है। ये सारी चीज़ें दावती ज़िंदगी में मतलूब हैं। आप दावत की ज़िंदगी कि देखा आपने कितनी बातें हैं, हम लोग अगर इसे समझ जाएं तो हमारी दावती ज़िंदगी में 4 चांद लग जाए और लोगों के साथ हमारा रवैया बदल जाए। तो ये कितने लफ्ज़ अब हमारे साथ बाकी हैं? एक शफ़क़ा, और अल-लीन, और उसके बाद लतीफ़। तो चलिए उसको देखते हैं हम। अल-लुत्फ़ मेहरबानी, लतीफ़। अशफ़क़ा जिसके बारे में वो कहते हैं, शफ़क़त किसे कहते हैं, उसका अर-रहमतु वर-रअफ़तु वल-अत्फ़ु वल-हिनान। तो अल-वल्लज़ी याती, इन सारे माने मिलकर जो चीज़ हो जाती है, जैसे कहते हैं रिक्क़तुम मिन नस्हिन औ हुब्बिन युअद्दी इला खौफिन, यानी जैसे एक आदमी बोलता है, अभी अकेला आदमी है, अब हमने अकरम साहब ने एक वीडियो पोस्ट किया था, हाँ, जिसमें उन्होंने बताया था कैसा ख़तरा है कि आदमी दाढ़ी रख के सफ़र करता है तो कैसे उसे ख़तरा है। तो एक आदमी अगर ऐसे इलाके में चले जाता है तो उसे लेकर आप डरने लगते हैं, पता नहीं क्या होगा, सफ़र पर गया है, तो आप उसके साथ शफ़क़त का बर्ताव रखते हैं। अपने को लेकर, अपने किसी आदमी को लेकर आप जो डरते हैं, उसकी हमदर्दी को लेकर, उसी को क्या कहते हैं? शफ़क़त। ये मुझ पर बड़े शफ़ीक़ हैं, मैं बाहर जाता हूँ तो अरे बारिश आ जाएंगी, रेनकोट पहन के जाओ, तबीयत बिगड़ जाएगी, बड़े शफ़ीक़ हैं। शफ़ीक़ यह सरफुल हिम्मा इला इज़ारतिल मकरूह वयुअलम मिम्मा सबक अन शफ़क़ा हिया रिक्क़ा व रहमा, यानी कहते हैं कि शफ़क़ा इस बात का नाम है कि रिक्क़त और रहमत जिस जो दिल में आदमी के मिल जाए, उसको लेकर वो सामने वाले के मुतालिक डरे,
جیسے حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں وہ آیت جو قرآن مجید کی ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انہم الی ربہم راجعون. تو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہ کے نبی یہ لوگ فاسق ہیں فاجر ہیں؟ ام المؤمنین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ابنۃ الصدیق, اے ابو بکر کی بیٹی, یہ جو لوگ ہیں جو نیکی کر کے بھی ڈرتے ہیں کہ ان کی نیکیاں قبول ہوا کی نہیں ہوئی, یہ شفقت ہے کہ ہم نے نیکی کیا, ابھی ہم نے نماز پڑھ دی مغرب کی نماز, لیکن ایک طرح سے ڈر ہے کہ ہماری نماز اللہ نے قبول کر لی کہ نہیں قبول کر لی. تو یہ شفقت ہے جس کو لے کر آپ کسی کو لے کر آپ ڈرتے ہوں, اس کے اچھائی کو لے کر اس سے ہمدردی اتنی ہے. اسی طرح اللطف, لطف کسے کہتے ہیں؟ ضد الجفا, جفا کہتے ہیں سختی. ذرا آہستہ کرو, ذرا نرمی کے ساتھ بولو, جو بولتے نہیں اس کا جو اپوزٹ ہے جفا, اس کا یہ ہے اللطف. کما یطلق علی معنی اللطف البر والتکرمہ, والذی کہتے ہیں کہ بات کرنے کے انداز میں, سلوک میں آدمی کیسے ہو, تھوڑا نرمی اختیار کرے. سلوک طریق توصل الی المطلوب المبالغۃ فی البر علی احسن وجوہ, یعنی آپ نیکی کر رہے ہیں تو اچھے طریقے سے نیکی کریں, اسے کہہ رہے ہیں لطف بڑی نرمی کے ساتھ. یعنی کسی کو آپ کھانا کھلا رہے ہیں ادب سے بٹھا کے, کسی فقیر کو دے رہے ہیں برتن میں ڈال کے, یہ ایک طریقہ ہوا. ایک طریقہ ہوا آپ نے اس کے ہاتھ میں پاکٹ تھما دیا, جاؤ کھاؤ جاؤ. دوسرا طریقہ ہوا آپ ادب سے اسے بٹھا کے آپ اسے کھلا رہے ہیں, کہا کہ یہ لطف ہے. اللہ تعالیٰ نے اللطف صفۃ من صفات اللہ, اللہ تعالیٰ کے صفات میں سے صفت ہے اللطف, جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا آیہ نمبر سورۃ الانعام آیہ نمبر 103, لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر. لا تدرکہ الابصار, انسان کی آنکھیں اللہ کو پا نہیں سکتی, ہم اللہ کو دیکھ نہیں سکتے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالی ہے جو ہم کو دیکھ رہا ہے, اور اللہ لطیف ہے, بہت ہی باریک بین, ساری چیزوں کو جانتا ہے. تو اللہ نے, میں آج قرآن کی تفسیر میں سورۃ ہود آیت نمبر 6 غالباً 7 میں پڑھ رہا تھا کہ مکے کے لوگ جو کافر اور مشرک تھے اللہ سے اپنے سینے آڑے کرتے تھے, سینے چھپاتے تھے کہ سینے کا بھید اللہ کے سامنے ظاہر نہ ہو. تو اللہ نے اس کا جواب دیا, تم اگر سینے موڑ لو تو کیا اللہ کو معلوم نہیں ہوگا؟ اللہ کو تمہارا سینہ موڑنا بھی معلوم ہے, تمہارے سینے کے اندر کیا ہے وہ بھی معلوم ہے. وَهُوَ اللَّطِيفُ يَثْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَخْفُوا مِنْ أَلَا حِينَ يَسْتَغْشُونَ ثِيَابَهُمْ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. تم کپڑے سے اوڑھ کے گناہ کرو یا کچھ اور کے کر لو, لیکن اللہ تعالیٰ کو کیا ہے, ساری چیزیں پتا ہیں. لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار, یہ جو ہم نے پڑھی سورۃ الانعام آیت نمبر 103. اس کے بعد ایک اور چیز, آخری چیز ہماری اس مجلس کی ہے, اللین. اللین یہ بھی ہے نرمی کے معنی میں ہے, ملتے جلتے الفاظ ہیں. اس کا اپوزٹ ہے ضد الخشونہ والصعوبہ, یعنی یہ کپڑا بہت نرم ہے, اس کے برخلاف کوئی ہارڈنس اس کے خلاف کیا آئے گا, سافٹنس. بس یہ لین کا معنی وہی ہے, ہاں وہی معنی ہے اس کا. یہ دے لین کا اپوزٹ خشونہ صعوبہ. یہ دیکھیے لین کو کیا کہتے ہیں, سہولت الانقیاد للحق والتلطف فی معاملت الناس وعند التحدث الیہم, لوگوں سے بات کرتے ہوئے بالکل نرم الفاظ میں بات کریں, اچھے انداز میں بات کریں. آپ لوگ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں, آپ نے بہت سارے لوگوں کو آزمایا ہے, لوگ کیسے کیسے بات کرتے ہیں آپ کو اچھا معلوم ہے.
انشاءاللہ اس کی کچھ تفصیل ہے, کل کے درس میں ہم اسے سنیں گے. تو اس کے برخلاف کیا کیا چیزیں ہیں اس کا ذکر بھی ہم کو جان لینا ہے. یعنی تعرف الاشیاء بأضدادها, جب تک چیز کا اپوزٹ آپ نہیں جانیں گے چیز معلوم نہیں ہوگا. جو اندھیرا دیکھے گا وہ اجالے کی قدر جانے گا, جو پیاس دیکھے گا پیاس برداشت کرے گا وہ پانی کی قدر جانے گا. اب پیاس ہی نہیں سمجھا تو اسے پانی کی قدر کیا معلوم. تو انشاءاللہ کل کے درس میں انشاءاللہ وہ باتیں ہم سنیں گے. اللہ تعالیٰ سے میں اور آپ سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے سنا ہے اسے یاد کرنے اور اپنے دعوتی زندگی میں اسے روب عمل لانے, اس پر عمل کرنے کے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.